नमस्कार मित्रों, आज मैं आपको घुटनों में आवाज़ आने के कारण, घुटनों में जो आवाज़ आती है यानी उठते बैठने में चटकना, यानी कार्टिलेज ऑयल ग्रीस कम हो जाता है। इसके जो मुख्य कारण हैं पेट की खराबी या मूत्र में जलन, इसका मुख्य कारण है। और ये क्या है, जैसे आपके तला भुना ज़्यादा खा रहे हैं लोग, इसका मुख्य कारण बनता है। इस मिर्च मसाले ज़्यादा खा रहे हैं तब भी बनेगा, ये मुख्य कारण है। कब्ज होना भी इसका मुख्य कारण है। इसके कारण ही आपके जोड़ों में कट कट की आवाज़ आएगी, यानी घुटनों में खासकर चलने में परेशानी होगी। इसके लिए हमने आपकी प्राकृतिक जड़ी बूटियों से एक चूर्ण तैयार कर रखा है। यानी 2 तरह के चूर्ण है मेरे पास। एक तो आपका सादा पानी से है और एक है आपके दूध के साथ। दूध वाला सोते समय लिया जाता है, एक दिन में एक बार। पानी वाला सुबह लिया जाता है और इसके सेवन से काफ़ी लाभ मिल रहा है। यदि आप मेरे से मंगाना चाहते हैं तो मेरा मोबाइल नंबर है 9358511967 और दूसरा नंबर है आपका 9457911531 और पे फ़ोन नंबर है आपका 7456035363। इस पर आप पे कर सकते हैं और ये हमारी इंडिया पोस्ट के द्वारा हर जगह पहुंचता है, पूरे भारत के अंदर। और इसी के साथ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।